ये जो है छोटी छोटी बीमारियों में एंटीबायोटिक ना लें, छोटी छोटी बीमारियों में अपने किचन के हर्ब्स से फायदा उठाएं, क्योंकि इन छोटे छोटे हर्ब्स में लाजवाब खूबियां हैं। और जब हमें सर्दी खांसी जुकाम होता है तो उस टाइम में आप देखिएगा ज्यादातर आजकल हार्ट अटैक की समस्या भी बढ़ी हुई है। तो कहीं ना कहीं आप सुनेंगे किसी को सर्दी खांसी जुकाम हुआ, बुखार आया और हार्ट अटैक हो गया। तो ये जो फॉर्मूला मैंने बताया था आपको, अदरक और गार्लिक और हल्दी वाला, ये फॉर्मूला यूज करिए, आप देखेंगे ये हार्ट को भी प्रोटेक्ट करेगा, है ना। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि आम चीजों में, छोटी छोटी चीजों में आपके किचन में इतने सारे पोटेंट हर्ब्स हैं कि आप सोच नहीं सकते।